इस मदरबोर्ड में ये साउंड की प्रॉब्लम थी, उसके लिए हमने यहाँ पे एक मॉड्यूल यूज़ किया है। और इस मॉड्यूल का कनेक्शन यहाँ पर देखें तो ये जैसे यहाँ पे स्पीकर का 2 वायर जुड़ा हुआ है, यानी दोनों स्पीकर का, एक ये और एक ये, ऐसे, ठीक है। और ये सप्लाई यहाँ पे हमने जो है 12 वोल्ट इस जगह से इसे दे दिया है यहाँ से। अब ये जो इनपुट है इसका, इस मॉड्यूल का, ये इनपुट यहाँ पे हमने जो है 2 पिन इधर से और 2 पिन इधर से छोड़ के तीसरे पिन पे हमने जो है इनपुट करा दिया है, तो साउंड आ गया है। अब यहाँ पर अगर चेक करना हो तो ऐसे, ये जैसे हमारा लेफ़्ट है और राइट है, तो अब ऐसे, ठीक। और ये, यानी अगर इसमें एक ही पिन में आप लगाए हैं तो यहाँ पर आप इस वायर को जोड़ेंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। अगर 2 यूज किए हैं, 2 लीड, तब तो आपको बराबर मिल जाएगा, नहीं तो आपको ऐसे एक कन्फ्यूजन रहेगा, एक सिंगल इसमें आवाज़ आएगा लेफ़्ट में और राइट में नहीं आएगा। तो उसको चेक करने के लिए अगर एक लीड है हमारे पास यहाँ पे, तो ऐसे यहाँ पर और ऐसे यहाँ पे, ठीक है। इसमें जो पहले यूज किया गया था आईसी, उसका नंबर यहाँ पर देखें, ये है RDA 3118E28। और ये मॉड्यूल यूज किया गया है जो इसमें है TPA 3110D2। अब इसमें देखिए, अगर इनपुट आपको कन्फ्यूजन हो तो इसके हिसाब से भी आप इनपुट यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ भी जो ये इनपुट दिया गया है, ये TPA 3110 पे, ये भी 2 पिन यानी इधर से छोड़ के और 2 पिन इधर से छोड़ के, ठीक है।